तो भाई ये जो गाड़ी है भाई, अभी इसका साउंड टेस्ट करेंगे। मतलब यहाँ से कितना दूर तक इस गाड़ी का साउंड जाता है, मतलब 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर नहीं, क्या फुल थ्रोटल देंगे भाई अभी, ठीक है ना। फुल थ्रोटल देंगे, फुल साउंड चेक करेंगे। ओके चलो अभी देख लो भाई इसका साउंड। 1 2 3 गो। चेक करो गाइस, चेक करो। गाइस चली गई। क्या साउंड है ना यार इसका, पूरा थ्रोटल साउंड है यार। क्या ही बताओ तुम लोगों को, इतना ज़्यादा लाउड साउंड है कि अभी तक सुनाई दे रहा है वो। चलो फिर ऐसे इंडस्ट्री में लाइक और सब्सक्राइब करना, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए चलो भाई। हाँ काफ़ी ज़्यादा स्पीड है। हाँ